यह है इंडिया का खूंखार शेर, जिसका दहाड़ सुनकर हर कोई कांप उठता है। और सामने है पाकिस्तान का जांबाज बाघ, जो अपने पंजों से चट्टान भी फाड़ दे। पाकिस्तानी बोले हमारा बाघ जंगल का सुल्तान है, भारतीय बोले हमारा शेर जंगल का बादशाह है। फिर तय हुआ एक महामुकाबला। भारतीय शेर को खिलाया गया मटन, रोटी और दूध। पाकिस्तानी बाघ को दिया जूस और ताजे फ्रूट। दोनों मैदान में आते ही पाकिस्तानी दर्शक बोले हमारा सुल्तान जीतेगा, भारतीय लोग बोले हमारा बादशाह जीतेगा। जबरदस्त मुकाबला शुरू हुआ। मैदान दोनों की दहाड़ से गूंज उठा। अब आखिरी फैसला आप लोगों का है। अगर आप चाहते हो भारतीय शेर जीते तो सब्सक्राइब करो। अगर आप चाहते हो पाकिस्तानी बाघ हारे तो लाइक। आप किसे सपोर्ट करते हो कमेंट